नमस्कार दोस्तों, मैं शेखर पुरे रॉकिंग साउंड में स्वागत करता हूं आप सभी का। आज 18 तारीख को हमारा छोटा सा एक कार्यक्रम था साउंड टेस्टिंग का, जिसके बारे में हम लेके आए हैं 3 सेटअप। इसको ट्रायल किए हैं, अच्छा लगा, रिस्पांस भी बढ़िया लगा। क्योंकि पहली बार हम साउंड सेलिंग करते हैं तो अपने को पता होना चाहिए कि साउंड का रिस्पांस आउटडोर में कैसा होता है। इसके लिए अपन आउटडोर पे सेटअप लगाए हुए थे। ये अपना पहला सेटअप है। 12 वाट का बेस है, स्वेटन 12 वाट लगा हुआ है। 24 वाट की डुअल बेस है। ये 450 वाट की वाटेज की लाइनरें है, अराउंड की लाइनरें हैं। ये हमारा पहला सेटअप था। तो इसके लिए एन लैप में X3 में आपका लाइनरें चल रहा था और X5 पे बेस चल रहा था। ये अपना दूसरा सेटअप है। ये 2000 वाट की बेस लगी हुई है। सिंगल बेस है, स्कूप बेस, और ये टॉप है 300 वाट की टॉप लगी हुई है। इसके लिए भी अपन एक मशीन डाल रखे हैं। ये 12 पे टॉप चल रही है और 2000 वाट की मशीन पे एन लैप X5 पे चल रही है। ये हमारा तीसरा सेटअप है। ये है सबसे हैवी। ये हमारा सेटअप का सबसे बड़ा हैवी सेटअप है। ये अपना 18 वाट का डुअल बेस है, यानी कि 36 वाट की ये डुअल बेस है। और ये 900 वाट की टॉप है। इसके लिए अपन लगाए हुए थे मशीन। ये आपका 3 किलोवाट है, टॉप चल रहा था 900 वाट की। तो ये 9 किलोवाट मशीन अभी है, X1 बोलते हैं अपन एन लैप की। इसमें 9 किलोवाट है। ये एक जोन पे चल रही थी 3600 वाट। दोस्तों, इस बार तो थोड़ा सा मेरा आपका साउंड चेक का एडवर्टाइजिंग नहीं हुआ था, क्योंकि मेरे को सेलिंग भी करना है, मगर उससे पहले मेरे को खुद के लिए एक रिजल्ट चाहिए था। क्योंकि स्वेटन एक नई कंपनी है, एनलेक एक नई कंपनी है, जिसके बारे में हमारी एक छोटे से शहर है रायगढ़ लेने में हिचकिचाते हैं, सर आपका कौन सा ब्रांड बेच रहे हैं। उसके लिए अपन छोटा सा डेमो रखे थे साउंड टेस्टिंग का, जिसमें स्वेटन और एनलेक के बारे में पूरा डिटेल अपन दिए हैं आपके सामने। भैया नमस्कार, मैं साई डीजे बंगूर सिंह से हूँ। मेरा नाम प्रवीण गुप्ता है। मैं आज शेखर भैया के संजय मैदान वाले लाइव सेटअप को देखने के लिए आया था। इनका सेटअप रायगढ़ में पहली बार लाइव लगा है। ये बहुत बढ़िया सेटअप लगाए हैं, जिससे हमको हर साउंड को लाइव देखने का, सुनने का मौका मिला और बहुत बढ़िया इनका रिस्पांस था। नमस्कार, मैं दुर्गा डीजे से रमेश शाह हूँ। और आज संजय मैदान में जैसे पता चला हम लोग को कि यहाँ पर लाइव डेमो दिखाया जा रहा है, और यहाँ पर आके हम लोग को बहुत ही अच्छा लगा कि मतलब रायगढ़ में पहली बार कोई लाइव डेमो दिखा रहा है। और जिस हिसाब से इनका साउंड है, दिल खुश कर दिया। और इससे ज़्यादा मैं क्या बोलूँ, बेहतरीन साउंड, बेहतरीन परफॉर्मेंस अगर कोई भी लेता है, यहाँ तक कि मैं तो लूँगा, ये गारंटी है, बाकी कोई भी लेगा वो दिल खुश हो जाएगा उनका। मेरा नाम मनीष देवांगन है और अपन संजय मैदान आए थे साउंड टेस्टिंग सुनने, और काफ़ी मज़ा आया और अच्छा मज़ा आया बहुत। और शेखर भैया साउंड टेस्टिंग कर रहे थे, बहुत ज़्यादा मज़ा आया। और आगे जब भी करूँगा आपको बाकायदा एडवर्टाइजिंग के माध्यम से आपको संपर्क हो जाएगा। धन्यवाद।